तो राम राम भाई सारे ना, अपना ने साइड शुरू कर दी है भाई, या साइड स्टार्ट कर दी भाई अपना ने। और ये स्टार्टिंग तक पीछे के पाइप 3 खड़े कर दिए और 2 पाइप पूरा खड़े होंगे अपने, 3 पाइप पूरा खड़े होंगे। एक वो नीचे का है, नीचे बेसमेंट है। यो उस्ताद है मेरा, 3 लाख का प्रोजेक्ट तैयार कर रखा है, जिसमें तो 4 लाख रुपये मेरे, बाकी जगह ठीक है भाई, वो काम ले रखा अपना ने। ये 3 पाइप ये खड़े कर दिए उरे। अपना बांट दिया प्रसाद। अरे वो ठेकेदार, अरे वो दीवार जो चकड़ी थी गैस की दरवारी अपनी दीवार है।